हेलो गाइस, वेलकम बैक अगेन पाकिस्तान के अंदर। तो आज हम ये वीडियो बना रहे हैं। देखिए हमारे बारिश पड़ रही है, हमारी सिटी में बारिश पड़ रही है। ये गली है, इधर बारिश पड़ रही है। ये देखें बारिश पड़ रही है। ये देखिए वो बच्चा भाग के जा रहा है। ये हमारा गांव है, वो गांव के है थोड़ी। ये हमारी सिटी है। ये बच्चे खेल रहे हैं। ये देखो ये हमारी बारिश पड़ रही है। तो ये हमारा छोटा सा ब्लॉग, तो हम फिर सिर्फ वीडियो भी बहुत जल्द करेंगे। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम सब लोगों को।